जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये सेट आया था मेरे पास ओरिएंट का, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सेट ओके हो गया। मैं जो इसमें फ़ॉल्ट था मैं उसकी भी वीडियो शेयर करता हूँ। और ये देखें, ये अल्हम्दुलिल्लाह सेट मेरा ओके हो गया। और इसका प्रॉब्लम ये निकला है कि इसकी स्कैनर पट्टी पे बहुत ज़्यादा जंग लगा हुआ था। इसके सारे कफ को मैंने इधर से साफ़ किया है। यहाँ पे कार्बन, सारे काफ के ऊपर कार्बन बना हुआ था। ये अभी मैं आपको दिखा दूँ, ये देखें, अभी भी यहाँ आपको ये कार्बन थोड़ा सा नज़र आ रहा है ना। इस तरह ये पूरी पट्टी के ऊपर हर जगह पे ये कार्बन था। तो ये मैंने सफाई की है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सेट बिल्कुल ओके हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये चल रहा है जी।